दोस्तों नमस्कार। हमारे चैनल आयुर्वेदा घरेलू उपचार में आपका स्वागत है। आज मैं आपको हमारी रसोई घर में खांसी का इलाज बताऊंगा। दोस्तों, रसोई हमेशा से ही हमारे लिए पहली दवाई की दुकान रही है। यहाँ हम आपको कुछ ऐसी चीजों के बारे में बताएंगे जो हमेशा किचन में रखना चाहिए। खांसी होना एक बहुत ही आम समस्या है। यह बच्चों से लेकर बुजुर्गों तक किसी को भी हो सकती है। मौसम में जरा से भी बदलाव के कारण खांसी की समस्या हो सकती है। इसमें व्यक्ति को गले में खराश होती है तथा खांसी के साथ गले में दर्द भी हो सकता है। यदि जल्दी खांसी का उपचार न किया जाए तो खांसते खांसते सीने में दर्द होने लगता है। खांसी होना हमारे शरीर की एक रक्षात्मक प्रणाली है जो वायु मार्ग से धूल, धुएं या बलगम को साफ करने के लिए होती है। इन कारकों से गले में इरिटेशन होती है और खांसी के प्रकार के रूप में शरीर इनको बाहर निकालता है। आइए जानते हैं रसोई घर में खांसी का इलाज। खांसी के लिए रामबाण है ये 4 चीजें। हल्दी। हल्दी हमारी रसोई का एक सबसे आम मसाला है और आयुर्वेद में इसका एक अहम स्थान है। इसके चमत्कारी गुण वात और कफ दोषों को दूर करने में मदद करते हैं। हल्दी कैंसर रोधी गुण भी पाए जाते हैं। वहीं हल्दी को दूध में मिलाकर पीने से खांसी के साथ दर्द से भी आराम मिलता है। काली मिर्च। काली मिर्च को आयुर्वेद में मारीच कहा जाता है। काली मिर्च त्रिट्टु में एक यौगिक है जो किसी भी तरह की खांसी और सर्दी के लिए बहुत अच्छा काम करता है। काली मिर्च को हल्दी और सौंठ के साथ मिलाकर सेवन करना चाहिए और इसका प्रयोग चाय में भी किया जाता है। अदरक। अदरक कफ दोष को संतुलित करने के लिए सबसे अच्छा है। यह कफ को बाहर निकालने में भी सहायक है। इसे शहद के साथ मिलाकर पेस्ट बनाएं और इसे दिन में 2 से 3 बार लें। लौंग। लौंग में बहुत अधिक मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो अच्छी इम्यूनिटी का निर्माण करते हैं। यह खांसी से राहत देने में मदद करता है और गले की तकलीफ को भी कम करता है। इसका सेवन गर्म पानी के साथ या चाय में डालकर किया जा सकता है। लौंग को चबाकर भी खाया जा सकता है। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।